देखो बच्चों, यहाँ तो एक मिनी ट्रैक्टर बच्चों जंगल में है। ये जंगल से होकर बच्चों कहाँ पर जा रहा है, हमको देखना पड़ेगा बच्चों। इसी के साथ चलते हैं बच्चों। ये कहाँ जा रहा है जंगल से? चलो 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 चलो। अरे ये क्या, ये कहाँ पर आकर खड़ा हो गया बच्चों? ओहो, इसके पास में तो एक मिनी ट्रैक्टर है बच्चों। ये वाला ट्रैक्टर तो बच्चों मिनी ट्रैक्टर के बीच में आकर खड़ा हो गया है। और ये देखो, इसके पास में एक और मिनी ट्रैक्टर खड़ा है पहले से ही। और ये देखो, एक यहाँ पर भी पहले से खड़ा है बच्चों। और ये देखो यहाँ पर भी बच्चों, ये सभी मिनी ट्रैक्टर तो देखो एक एक करके जंगल से आए हैं और यहाँ पर आकर खड़े हो गए बच्चों। क्यों खड़े हैं ये? इनके पास में, अरे यहाँ तो मिट्टी है बच्चों। इस मिट्टी के अंदर क्या है बच्चों? चलो चलो देखते हैं बच्चों, मिट्टी के अंदर क्या है ये? ओहो, ये क्या है बच्चों? अरे ये तो देखो बच्चों, मिनी ट्रैक्टर की ट्रॉली है। ये तो ट्रॉली मिट्टी के नीचे देखो दबी हुई थी बच्चों, मिट्टी से भरी हुई ट्रॉली। और देखो इसके पास में, अरे लगता है बच्चों यहाँ पर भी ट्रॉली दबी है। चलो मिट्टी हटाएंगे बच्चों पहले। ओहो देखो बच्चों, यहाँ पर भी एक मिट्टी से भरी हुई ट्रॉली। वाह! और इसके पास में देखो बच्चों, यहाँ तो और भी मिट्टी है। कहीं यहाँ पर भी तो ट्रॉली नहीं। चलो मिट्टी हटाते हैं। ओहो ये देखो बच्चों, एक और ट्रॉली निकल आई मिट्टी के अंदर से। ये भी मिट्टी से भरी हुई है बच्चों। और ये देखो, यहाँ पर भी बच्चों मिट्टी के अंदर कुछ है। ओहो देखो बच्चों, यहाँ पर भी ये देखो एक ट्रॉली निकल के आई। वाह! और देखो बच्चों यहाँ पर क्या है? ओहो ये देखो बच्चों, यहाँ पर भी एक मिट्टी से भरी हुई ट्रॉली। बच्चों ये सभी मिट्टी से भरी हुई ट्रॉलियाँ तो मिट्टी के अंदर से निकली हैं दबी हुई। इन सभी ट्रैक्टर की ट्रॉलियाँ हैं बच्चों। वाह! पहले देखो बच्चों, ये वाला मिनी ट्रैक्टर अपनी ट्रॉली को लेकर जाएगा। ये मिट्टी से भरी हुई ट्रॉली है। चलो चलो मिनी ट्रैक्टर, यहाँ पर आ जाओ और देखो अपनी ट्रॉली को लेकर जाओ। ये देखो, हमने मिट्टी के अंदर से इसको निकाल दिया है और ये मिट्टी से भरी हुई भी है। लेकर के जाओ मिनी ट्रैक्टर। वाह बच्चों, एक मिनी ट्रैक्टर गया है। अब इस वाले ट्रैक्टर की बारी है। आ जाओ मिनी ट्रैक्टर, तुम भी यहाँ पर खड़े हो जाओ। और ये देखो, ये रही तुम्हारी मिट्टी से भरी हुई ट्रॉली। चलो बच्चों इसको जोड़ेंगे। वाह! और ये मिनी ट्रैक्टर भी लेकर जाएगा। जाओ जाओ मिनी ट्रैक्टर। वाह! धीरे धीरे गया बच्चों मिनी ट्रैक्टर। अब इस वाले ट्रैक्टर की बारी है। तुम भी आ जाओ मिनी ट्रैक्टर। बहुत बढ़िया। और यहाँ पर खड़े हो जाओ। ये देखो, तुम्हारी ट्रॉली भी मिट्टी के अंदर से निकली है। चलो बच्चों, मिट्टी से भरी हुई ट्रॉली को जोड़ देते हैं। ये देखो, और बच्चों ये मिनी ट्रैक्टर भी जाएगा लेकर के। जाओ जाओ। वाह! अब देखो बच्चों, यहाँ पर एक ये मिनी ट्रैक्टर आया है जो बीच में आकर खड़ा हो गया है। चलो इसकी ट्रॉली भी जोड़ेंगे। वाह! यहीं पर खड़ी हो जाओ। इस ट्रैक्टर की ट्रॉली कहाँ है? ये रही बच्चों इसकी ट्रॉली तो। ये भी मिट्टी के अंदर से निकली है बच्चों, भरी हुई। इसको भी जोड़ देंगे इसके पीछे और ये मिनी ट्रैक्टर भी लेकर जाएगा। चलो चलो। वाह! अब देखो बच्चों, लास्ट मिनी ट्रैक्टर भी है। तुम भी आ जाओ मिनी ट्रैक्टर, यहाँ पर खड़े हो जाओ। तुम्हारी ट्रॉली कहाँ है? ये रही बच्चों इस ट्रैक्टर की ट्रॉली। चलो चलो इसको भी जोड़ेंगे। ये भी मिट्टी से भरी हुई है। वाह! चलो मिनी ट्रैक्टर, तुम भी मिट्टी से भरी ट्रॉली लेकर के जाओ। वाह! देखो बच्चों, मिट्टी के अंदर से सभी निकली हुई ट्रॉलियों को लेकर चले गए मिनी ट्रैक्टर। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। बाय बाय बच्चों।